So this system needs surgery because corruption इनकी नसों में घुस गई है और इनको कुरेद के समझाना पड़ेगा कि ये सब गलत है। ये बिल्डिंग, ये बॉम्ब सब सिंबल है यार, जस्ट सिंबलिज्म। तू थोड़ा ज्यादा सीरियस हो रहा है। नहीं, बात ही सीरियस कर रहा है यार तू। बात सीरियस थी और बात सीरियस है। See the idea that went into it. समझ रहे ना? A message, a warning. Kaboom. अरे रेवोल्यूशन कॉन्स्टेंट अनरेस्ट तो है ही नहीं है। किसने बोला? रेवोल्यूशन का मतलब है शांति, पीस। तो देश को थप्पड़ नहीं मारना है, सिर्फ उसकी चंपी करनी है। पूरे अप्रैल का ही सोचा है। ठीक है, बात तो देख लो। तो आपके अप्रैल के कुछ प्लान्स हैं, आपने बताया था। आपने बोर्ड पे भी अप्रैल का लिखा हुआ है। पास ये क्वेश्चन का मैं कोई नो इसका कोई आंसर नहीं है। अप्रैल का आपने लिखा हुआ है, सो आई वांट टू नो द डिटेल्स। आजकल किसी को भी लगता है वो आतिफ असलम है, मेरे को भी लगता है मैं आतिफ असलम हूँ। लड़के को बहुत पसंद है ना इसलिए। Of course, ideas are bigger than man. The man dies, but the idea stays. और वो जीता रहेगा, वो आगे जाएगा, वो किसी और को मिलेगा और कोई और उसे अप्लाई करेगा। 1929 थ्योरी, प्रैक्टिकल। धूप बहुत तेज हो गई आज। बारिश तो नहीं होती अब दोबारा? बारिश तो नहीं होती अब दोबारा? साले ड्रामा कर रहा है कुछ लोग। मैं खून खराब हो जाएगा, मैं धोकर आता हूँ। मुझे क्या हुआ? क्या है? कट गया भाई। और दिखा तो सही, दिखा तो सही। अभी मेरे कैमरा में तो आया भी नहीं। तेरे खून दिखाना, अभी तेरे खून लग गया रेवोल्यूशन में। हाँ तो है, पर इंडिया को खून नहीं चाहिए, इंडिया को वार्मथ चाहिए। वार्मथ तेरे ब्लड की वार्मथ नहीं, तेरी जप्पी की वार्मथ। हेलो 28 साल छात्र जो ना ही तो कई दिनों से अपने घर गया है और ना ही यूनिवर्सिटी में पाया गया है। इस केस के बारे में और जानकारी प्राप्त करने के लिए पुलिस थोड़ी ही देर। It's not about north, south, east, west or central India. It's about India now. It's a fight, and we will live that fight.